अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं रिजवान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जर्नल इलेक्ट्रॉनिक्स HVAC। गाइस, ये एक रीजन कंपनी का DC इन्वर्टर आपको नजर आ रहा है। तो अंडर वारंटी जितनी भी रीजन की कंप्लेन्स हैं वो हमारे एरिया की हम लोग करते हैं, तो इसलिए इसकी कंप्लेन आई है। ये अंडर वारंटी है कि जब इसको हीटिंग मोड पे ऑन करते हैं तो इसका कंप्रेसर जो है आउटडोर वो साउंड करता है। वो देखने के लिए हम लोग आए हैं, मुकम्मल वीडियो आप लोग के साथ शेयर करेंगे। जो हमारे साथ नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल जरूर प्रेस कर लें। लास्ट वीडियो में जो कमेंट्स है सबसे पहले वो देख लेंगे। तो सबसे पहले नवाब अंसारी भाई ने कमेंट्स किया था कि सर 3-वे मोटराइज वाल्व के कनेक्शन थर्मोस्टेट में कैसे किए जाते हैं, प्लीज बताएं। तो अंसारी भाई, इसके जो कनेक्शन हैं उन पे ऑलरेडी वीडियो बनी हुई है 3-वे वाल्व की, वो आप चैनल में जाएं, वहां पे आपको ये मिल जाएंगी, या मैं आपको आप मुझे व्हाट्सएप नंबर पे कमेंट्स करें, मैसेज करें, तो मैं आपको इस वीडियो का जो लिंक है वो शेयर कर दूंगा। इसके बाद दूसरा कमेंट जो है वो शावेज असगर अली ने किया हुआ है। भाई, गुजरात में कैरियर के चिलर किधर लगे हुए हैं जरूर बताएं। तो गुजरात में कैरियर के चिलर तो मुझे कहीं नजर नहीं आए। हाँ, पेस में कुछ चिलर लगे हुए हैं, उनका कुछ काम हमने किया था, लेकिन वो कैरियर के नहीं है। इसके बाद हसीम खान भाई ने कमेंट्स किया है कि बहुत आला, शुक्रिया भाई, बहुत थैंक यू। इसके बाद असगर अली भाई ने दोबारा कमेंट्स किया है कि सर तीसरी वीडियो कब आएगी। जो वीडियो का सिलसिला हमने नए टेक्नीशियन के लिए जो सीरीज वीडियो की शुरू की हुई है, तो उसकी तीसरी वीडियो कब आएगी, तो वो वीडियो भाई बहुत जल्दी आ जाएगी। एक्चुअली दरमियान में दूसरी थोड़ी वीडियो आ गई थी, तो इसलिए तीसरी वीडियो नहीं आ सकी, तो इंशाल्लाह बहुत जल्दी आ जाएगी। अगला जो कमेंट्स हमें मसूल हुआ है वो साजिद भट्ट भाई का है। कहते हैं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रिजवान भाई, 3 फेस कैबिनेट 4 टन जब वापटा ऑफ हो और दोबारा जब वापटा आती है तो खुद ब खुद ऑन हो जाता है, प्लीज यू हैव एनी सोल्यूशन, प्लीज गाइड मी। तो बिल्कुल इसका सोल्यूशन है। कुछ कंपनियों ने भाई डिजाइन, अपनी जो PC बोर्ड का डिजाइन ऐसे किया हुआ है कि वो जब वापटा जाए, आपका AC चल रहा था, तो दोबारा जब आएगी तो AC खुद ब खुद स्टार्ट हो जाता है। तो उनके अंदर PC बोर्ड के अंदर कुछ छोटे स्विचेस लगे हुए हैं, तो उनको ऑफ ऑन करके आप इस ऑप्शन को बंद कर सकते हैं, यानी आपकी वापटा जाएगी, जब दोबारा आएगी तो आपका यूनिट ऑन नहीं होगा। ये जो ऑप्शन है ये कुछ कंपनियों ने रखे हुए हैं। अभी आपका कैबिनेट कौन सी कंपनी का है ये मुझे आइडिया नहीं है, आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पे रब्ता करें, मैं इंशाल्लाह आपको सोल्यूशन बता दूंगा। अगर आपके PC बोर्ड में ऐसा ऑप्शन है तो आप ऐसा कर सकते हैं। दूसरा जो कमेंट्स है वो यूज वेयर भाई का है। कहते हैं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप VRF यूनिट की वीडियो बनाएं, तो इंशाल्लाह VRF पे जरूर वीडियो बनाएंगे। हमारे जो वीडियो हैं वो प्रैक्टिकल होती हैं, तो जैसे ही कोई VRF पे हम काम करने जाएंगे तो इंशाल्लाह जरूर वीडियो बनाएंगे। लास्ट कमेंट्स जो है वो ईगल्स आइज की तरफ से आया है। तो एरर क्या था इनका, ये कमेंट्स है। तो एरर फैन रुकने की वजह से E5 का भी एरर आ रहा था और F4 का भी एरर आ रहा था। गैस, वीडियो शुरू करते हैं। आपको पहले आउटडोर की साउंड सुना देते हैं। ये आपको जो आउटडोर की साउंड आवाज सुनाई दे रही है, यही कस्टमर की कंप्लेन है कि ये जो साउंड है, जैसे ही उसने हीटिंग मोड पे इसको ऑन किया तो साउंड आनी शुरू हो गई, क्योंकि ये आउटडोर जो है वो उसी रूम की दीवार के साथ लगा हुआ है जिसके अंदर इसका डोर लगा हुआ है। तो साउंड जो है वो रूम के अंदर जानी शुरू होगी, इसलिए कस्टमर ने कंप्लेन की। तो ये ऑलमोस्ट 4-5 माह हुए हैं AC लगे हुए। नया AC है, अंडर वारंटी है। रीजन कंपनी की जितनी भी अंडर वारंटी कंप्लेन्स हैं वो हम लोग करते हैं अपने एरिया की, लाला मूसा की। तो ये आप देख रहे हैं, इसकी जो साउंड है, हमने जो देखा कि साउंड क्यों आ रही है, एक तो इसके स्क्रू पाउंड के आगे की साइड में 2 स्क्रू लगे हुए हैं, सिर्फ पीछे की साइड में कोई स्क्रू नहीं लगा हुआ। और दूसरी बात, इसके जो स्टैंड है उसके और AC के दरमियान कोई रबड़ नहीं रखा गया, तो इसलिए ये साउंड जो है वो पैदा हो रही है। और जो एंगल है वो भी लेवल में नहीं लगी हुई, एक एंगल थोड़ी नीचे है, एक एंगल ऊपर है। AC का बैलेंस नहीं है, और जो एंगल लगी हुई है वो भी काफी हल्की लगी हुई है और थोड़ी सी अनबैलेंस हुई हुई है, जिसकी वजह से AC में साउंड पैदा हो रही है। तो इसको हम सॉल्व करने के लिए AC के नीचे रबड़ रखेंगे
पाँव के नीचे और इसके नट्स वगैरह लगाएंगे पाँव के, और फिर देखेंगे इसकी साउंड कैसी है, सही होती है या नहीं। और गाइस जो हमारे साथ नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल जरूर प्रेस कर लें, ऐसी और भी बहुत सारी वीडियो देखने के लिए। तो एक ये इनका पानी का जो पाइप आपको ग्रीन कलर का आगे से नजर आ रहा है, ये भी बिल्कुल एसी की बॉडी के साथ टच हुआ हुआ है, तो इसकी वजह से भी हल्की सी साउंड पैदा हो रही है। तो देखते हैं क्या कुछ हम लोग कर सकते हैं। एक्चुअली ये इंस्टॉलेशन ही प्रॉपर नहीं की गई, इंस्टॉलेशन को प्रॉपर नहीं किया गया, जिसकी वजह से ये सारी प्रॉब्लम्स आई हैं। तो ये रबड़ हम कुछ रख रहे हैं पाँव के नीचे, क्योंकि कस्टमर को हमने बोला है कि आप इसकी इंस्टॉलेशन आउटडोर की दोबारा करवाएं, थोड़ा ये पाइप से हटवा के लगवाएं, एंगल थोड़ी अच्छी लगवाएं और इसको प्रॉपर फिटिंग करवाएं, एंगल का लेवल हो। लेकिन अभी कस्टमर की डिमांड है कि नहीं हमें ऐसे ही इसको कुछ करके दें, तो इसलिए हम रबड़ वगैरह रख के इसका बैलेंस करने की कोशिश करते हैं और फिर देखते हैं कि हमारी कंप्लेन जो है सॉल्व होती है या नहीं। तो रबड़ रख रहे हैं लड़के, ये देखें आगे एक साइड में रख दिए हैं, दूसरी साइड में रख रहे हैं। तो इंस्टॉलेशन जो है वो आप एसी की प्रॉपर करें अगर आप टेक्नीशियन हैं, और अगर आप करवा रहे हैं तो फिर भी किसी अच्छे टेक्नीशियन से इंस्टॉल करवाएं ताकि आपको ऐसी प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। एसी में कोई इशू नहीं है, बस इंस्टॉलेशन प्रॉपर नहीं हुई जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम कस्टमर को फेस करनी पड़ रही है। तो इसके नीचे रबड़ वगैरह हमने रख दिए हैं। अब आप इसकी साउंड चेक करें, इसकी आवाज़ जो है वो चेक करें, काफ़ी हद तक बेहतर हो चुकी है, और जो नॉर्मल यूनिट की साउंड होती है बस रनिंग कंडीशन में बस वो ही आ रही है। गाइस वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें। थैंक यू गाइस, अल्लाह हाफिज।